मंगल भवन मंगल हारी द्रव हो सुदशरथ अजर बिहारी जानी सुअब सर सिए तब पठवा जनक बुलाई चतुर सखी सुंदर सकल सादर चली लेवाई सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम करो कल्याण सीता राम राम मंगल भवन मंगल हारी रामा राम द्रव सुदशरथ जर बिहारी रामा राम सिए शोभा नहीं जाए बखानी रामा राम जगदम्बिका रूप गुण खानी रामा रामा उपमा सकल मोह लघु लागी रामा राम प्राकृत नारी अंग अनुरागी रामा राम सिए वर नहीं ते ही उपमा दे रामा राम कुक भी कहाई अशय को ले रामा राम जो पट लिए थे समसिया रामा राम जग सी जुवती कहाँ कमनिया रामा राम गिरा मुखर तनु अर्ध भवानी रामा राम रति अति दुखित अतन पति जानी रामा राम विश्वारुणी बंधु पिए जे ही रामा राम कहिए रमा समिति में बैठे ही रामा राम जो छवि सुधा पे ओ निधि होई रामा राम परम रूप में कच्छप सोई रामा राम शोभा रजु मंदिर श्रृंगारू रामा राम मथे पानी पंकज निज मारू रामा यही विधि उपजे लक्ष्मण जब सुंदरता सुख मूल तदपि सकोच समेत कवि कहिए सिए समतुल सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम करो कल्याण सीता राम राम मंगल भवन मंगल हरी रामा राम द्रव सुदशरथ जर बिहारी रामा राम चली संग ले सखी सयानी रामा राम गावहि गीत मनोहर बानी रामा राम सोनवल तनु सुंदर सारी रामा राम जगत जन्य अति लघु छवि भारी रामा राम भूषण सकल सुदेश सुहाए रामा राम अंग अंग रच सखिन बनाए रामा राम रंग भूमि जब सिय पग धारी रामा राम देखी रूप मोहि नर नारी रामा राम हर्ष सुरन दुदंभि बजाई रामा राम वर्ष प्रसन्न अप्सरा गाई रामा राम पानी सरोज सोह जय माला रामा राम अचवट चिते सकल भूवाला रामा राम सिए चकित चिय राम ही चाहा रामा राम भय मोहवश सब नर नाहा रामा राम मुनि सपीप बैठे दो भाई रामा राम लगे लपिलो चिनन धीपाई रामा गुरु जन लाज समाज बड़ी देखिए सिए सकुचानी लगी विलोकन सखिल तन रघुवीर ही उर आनी सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम करो कल्याण सीता राम राम मंगल भवन मंगल हारी रामा
ರಾಮದ್ರವು ಸುದಶರಥಿ ಬಿಹಾರಿ ರಾಮ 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 ರೂಪ ಅರುಸಿಯ ಛವಿ ದೇಖಿ ರಾಮ ರಾಮ ನರ ನಾರಿನ ಪರಿಯೇ ನಿಮೇಖಿ ರಾಮ ರಾಮ ಸೋಚತ ಸಕಲ ಕಹಿತ ಸಕು ಚಾಹಿ ರಾಮ ರಾಮ ಬಿಧಿ ಸನ್ವಿನೆ ಕರೆಹಿ ಮನ ಮಾಹಿ ರಾಮ ರಾಮ ಹರು ವಿಧಿ ಭೇಗ ಜನಕ ಜಡ ತಾಯಿ ರಾಮ ರಾಮ ಮತಿ ಹಮಾರೆ ಅಸಿ ದೇಖ ಸೋಹಾಯಿ ರಾಮ ರಾಮ ಬಿನ ವಿಚಾರ ಪ್ರಣಿತ ಜನರ ನಾಹು ರಾಮ ರಾಮ ಸಿಯೇ ರಾಮ ಕರ್ ಕರಿ ಬಿವಾಹು ರಾಮ ರಾಮ ಜಗ ಭಲ ಕೇಹಿ ಭಾವ ಸಬ ಕಾಹು ರಾಮ ರಾಮ ಹಟಕಿ ಮೇ ಅತೇ ಉರಿದಾಹು ರಾಮ ರಾಮ ಏ ಲಾಲ ಸಾಮಗನ್ ಸಬ ಲೋಗು ರಾಮ ರಾಮ ಬರ ಸಾಮರೋ ಜಾನಕಿ ಜೋಗು ರಾಮ ರಾಮ ತಬ ಬಂದಿ ಜನ ಜನಕ ಬುಲಾಯೆ ರಾಮ ರಾಮ ವಿರ್ದಾವಲಿ ಕಹತ ಚಲಿ ಆಯೆ ರಾಮ ರಾಮ ಕ್ರಹನಿಪ ಜಾಯಿ ಕಹೋ ಪ್ರಣ ಮೋರಾ ರಾಮ ರಾಮ ಚಲೆ ಭಾಟಿ ಹರ್ಷಿನ ಥೋರಾ ರಾಮ ಭೋಲೆ ಬಂದೇ ವಚನ ಬರ ಸುನೆಹು ಸಕಲ ಮಹಿ ಪಾಲ ಪ್ರಣ ವಿದೇಹ ಕರ ಕಹಿ ಹಮ ಭುಜಾ ಉಠಾಯಿ ವಿಶಾಲ ಸಿಯಾವರ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಮೇರೇ ಪ್ರಭು ರಾಮ ಸೀತಾರಾಮ ಕರೋ ಕಲ್ಯಾಣ ಸೀತಾರಾಮ ರಾಮ ಮಂಗಲ ಭವನ ಮಂಗಲ ಹಾರಿ ರಾಮ ರಾಮ ದ್ರವ ಸುದಶರಥಿ ಜನ ಬಿಹಾರಿ ರಾಮ ರಾಮ ನಿಪ ಭುಜ ಭಲ ವಿಧ ಶಿವ ಧನು ರಾಹು ರಾಮ ರಾಮ ಘರೆಯು ಕಠೋರ ವಿದತ್ ಸಬ ಕಾಹು ರಾಮ ರಾಮ ರಾವಣ ಬಾನ ಮಹಾಭಟ ಭಾರೆ ರಾಮ ರಾಮ ದೇಖಿ ಸರಾಸನ ಗವಿ ಸೆ ಧಾರೆ ರಾಮ ರಾಮ ಸೋಯಿ ಪುರಾರಿ ಕೋ ದಂಡ ಕಠೋರ ರಾಮ ರಾಮ ರಾಜ ಸಮಾಜ ರಾಜ ಜೋಯಿ ತೋರಾ ರಾಮ ರಾಮ ತ್ರಿಭುವನ ಜಯ ಸಮೇತ ಬೇಹಿ ರಾಮ ರಾಮ ವಿನಿ ವಿಚಾರಿ ಬರಹಿ ಹಟಿತೇಹಿ ರಾಮ ರಾಮ ಸುನಿ ಪ್ರಣ ಸಕಲ ಭೂಪ ಅಭಿಲಾಷೆ ರಾಮ ರಾಮ ಭಟ ಮಾನಿ ಅತಿಶಯ ಮನ ವಾಶೆ ರಾಮ ರಾಮ ಪರಿಕರ ಬಾಂಧೆ ಉಠೆ ಅಕುಲಾಯಿ ರಾಮ ರಾಮ ಚಲೆ ಇಷ್ಟ ದೇವ ಹಿ ಶಿರನಾಯಿ ರಾಮ ರಾಮ ತಮಕಿ ತಾಕ ತಕ ಶಿವ ಧನು ಧರಿಹಿ ರಾಮ ರಾಮ ಉಠಿ ನ ಕೋಟಿ ಭಾತಿ ಬಲ ಕರಿಹಿ ರಾಮ ರಾಮ ಜಿನಿಕೆ ಕಚ್ಛ ವಿಚಾರ ಮನ ಮಾಹಿ ರಾಮ ರಾಮ ಚಾಪ ಸಮೀಪ ಮಹೀಪ ನ ಜಾಹಿ ರಾಮ ತಮಕಿ ಧರಹಿ ಧನು ಮೂಡ ನಿಪ ಉಠಿ ನ ಚಲೆ ಲ ಜಾಯಿ ಮನೆಹು ಪಾಯಿ ಭಟ ಬಾಹು ಭಲ ಅಧಿಕ ಅಧಿಕ ಗುರು ಆಯಿ ಸಿಯಾವರ ರಾಮ ಜಯ ಜಯ ರಾಮ ಮೇರೇ ಪ್ರಭು ರಾಮ ಸೀತಾರಾಮ ಕರೋ ಕಲ್ಯಾಣ ಸೀತಾರಾಮ ರಾಮ ಮಂಗಲ ಭವನ ಮಂಗಲ ಹಾರಿ ರಾಮ ರಾಮ ದ್ರವು ಸುದಶರಥ ಜನ ಬಿಹಾರಿ ರಾಮ ರಾಮ ಭೂಪ ಸಹಸ ದಶಿ ಏಕ ಹಿ ಬಾರ ರಾಮ ರಾಮ ಲಗೆ ಉಠಾವನ ತರತ ನಟಾರ ರಾಮ ರಾಮ ಡಗೆ ನ ಶಂಭು ಶರಾಸನ ಕೈಸೆ ರಾಮ ರಾಮ ಕಾಮಿ ವಚನ ಸತಿ ಮನ ಜೈಸೆ ರಾಮ ರಾಮ ಸವನಿಪ ಭಯ ಜೋಗ ಉಪಹಾಸಿ ರಾಮ ರಾಮ ಜೈಸೆ ಬಿನ ವಿರಾಗ ಸನ್ಯಾಸಿ ರಾಮ ರಾಮ ಕೀರತ ವಿಜಯ ವೀರತಾ ಭಾರಿ ರಾಮ ರಾಮ ಚಲೆ ಚಾಪ ಕರ ಸರ್ವಸ ಹಾರಿ ರಾಮ ರಾಮ ಶ್ರೀಹತ ಭಯ ಹಾರಿ ರಾಜ ರಾಮ
रामा बैठे निज निज न्याय समाजा रामा। राम निपहि बलोके जनक अकुलाने रामा। राम बोले बचन रोष जनु साने रामा। राम दीप दीप के भूपति नाना रामा। राम आए सुने हम जो प्रण ठाना रामा। राम देव दनुज धरि मनुज शरीरा रामा। राम विपुल वीरा आए रण धीरा रामा। घुवर मनोहर विजय बड़ी कीर्ति अति कमनीय पावन हार विरंच जनु रचियो न धनु दमनीय सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम करो कल्याण सीता राम। राम मंगल भवन मंगल हारी रामा। राम प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी रामा। राम कहियो काहिए लाभ न भावा रामा। राम काहु न शंकर चाप चढ़ावा रामा। राम रह चढ़ायब तोरब भाई रामा। राम तिल भरी भूमि न सके छुड़ाई रामा। राम अब जनि कोई माख भट मानी रामा। राम वीर विहीन मही मैं जानी रामा। राम तजहु आस निज निज ग्रह जाहू रामा। राम लिखा न विधि वैदेह विवाहु रामा। राम सिकृत जाय जपण पर हरियो रामा। राम कुंवर कुंवार रहे ना करियो रामा। राम जो जतने बिन भट भुवि भाई रामा। राम त्रो प्रण कर कर तयो न हसाई रामा। राम जनक वचन सुनि सब नर नारी रामा। राम देख जानकी भय दुखारी रामा। राम माखे लखन कुटिल भय भोहे रामा। राम रद पुट फरकत नैन रसोहे रामा। कहि न सकत रघुवीर डर लगे बचन जनु मान। नाई राम पद कमल शिर बोले गिरा प्रमाण सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम करो कल्याण सीता राम। राम मंगल भवन मंगल हारी रामा। राम प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी रामा। राम रघुवंश मह जय को हो रामा। राम तेहि समाज सिखहि न कोई रामा। राम कहि जनक जसे अनुचित बानी रामा। राम विद्यमान रघुकुल मनि जानी रामा। राम सुनह भानु कुल पंकज भानु रामा। राम को स्वभाव न कछु अभिमानु रामा। राम जो रायुर अनुशासन पाओ रामा। राम खुद कहियो ब्राह्मण उठाओ रामा। राम काचे घट जमीदारो फोरी रामा। राम सको मेरु मूल केव तोरी रामा। राम तव प्रताप महिमा भगवाना रामा। राम काबा पुरु पिनाक पुराना रामा। रामनाथ जानी असी आयुष हो रामा। राम कौतिक करू बिलो कई सो रामा। राम कमल नाल जिमि चाप चढ़ावो रामा। राम सत जो जिन पर नाम लै धावो रामा। तोरो शत्रक दंड जिमि तब प्रताप बलनाथ जो न करो प्रभु पदश
शपथ मुनि न धरो धनु हाथ सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम करो कल्याण सीता राम रम मंगल भवन मंगल हारी राम राम प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी राम राम लक्ष कोप वचन जब बोले रामा राम तगम गानी मह दिग्वज डोले रामा राम सकल लोग सब भूप डराने रामा राम सिय हर्ष जनक सकुचाने रामा राम गुरु रघुपति सब मुनि मन माही रामा राम मुदित भय पुनि पुनि पुल काही रामा राम सैन ही रघुपति लक्ष्मण निवारे रामा राम प्रेम समेत निकट पैथारे रामा राम विश्वामित्र समय शुभ जानी रामा राम बोले अति स्नेह मैं वाणी रामा राम उठ्यो राम भंज भव चापू रामा राम मेट्यो तात जनक परितापू रामा राम सुनि गुरु वचन चरण शिर नावा रामा राम हर्ष विषाद न पुछो रावा रामा राम ठाण भय उठ सहज सुभाए रामा राम थबनी जुबा में गराज ल जाए रामा उदित उदय गिरि मंच पर रघुवर बाल पतंग विकसे संत सरोज सब हर्षे लोचन भृंग सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम करो कल्याण सीता राम राम मंगल भवन मंगल हारी राम राम प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी राम राम निपुण कीरिया शानिश नाशी राम राम वचन नख त्यावली न प्रकाशी राम राम मानि महक कुमद सुख जाने राम राम कपटी भूप लोक लुकाने राम राम भय विशोक कोक मुनि देवा राम राम वर्ष ही सुमन जना वही सेवा राम राम गुरुपद वंद सहित अनुरागा राम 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 मुनि ही सन्यायुस मांगा राम राम सहज ही चले सकल जग स्वामी राम राम मत मंजूवर कुंजर गामी राम राम चलत राम सब पुर नर नारी राम राम पुलक पूर तन भय सुखारी राम राम बंदी पितर सुर सुकृत संभारे राम राम जो कुछ पुण्य प्रभाव हमारे राम राम तो शिव धनु मृणाल की नाई राम राम तो रही राम गणेश गोसाई राम राम ही प्रेम समेत लखी सखिन समीप बोलाई सीता मा तु स्नेह बस वचन कहे बिन खाई सियावर राम जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम करो कल्याण सीता राम राम मंगल भवन मंगल हारी राम राम प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी राम राम सब सब कौतक देखन हारे राम राम जय कहावत हितु हमारे राम राम कोई न बुझाई कहे निप पाही राम
రామయ్యే వాళ్ళకేసి హఠంహలే నాయీ రామా, నమ రావణ బాలు చువాలి చాపారామా, నమ హారే సకల భూప కరిదా పారామా, రమ శోధన రాజుకు వరి కర దేహి రామా, రమ బాల మరాలకి మందిర లేహి రామా, రమ భూప శయానప సకల సిరాని రామా, రమ సఖి విధి గతి కుచంద జాని రామా, రమ బోలి చతుర సఖి మృదువాని రామా, రమ తేజవంత లఘు ధని నారాణి రామా, రమ కేకం భజ కవ సింధు అపారా రామా, రమ సోఖి శిష్య సకల సంసార రామా, రమ రవి మండల దేఖత లఘు లోకా రామా, రమ ఉదయ తాసు త్రిభువన తమ భాగా రామా, మంత్ర పరమ లఘు జాసు వశ విధి హరి హర సుర సైవ మహామత గజరాజ కహు వశ కర అంకుశ ఖర వసియావర రామ జయ జయ రామ మేరే ప్రభు రామ సీతా రామ కరు కళ్యాణ సీతా రామ రమ మంగళ భవన మంగళ హారి రామ రమ ప్రభు సుదశరథ జగ బిహారి రామ రమ కాముకు సమధనుషాయక లీనే రామా రమ సకల భువనే అపనే వశీకీనే రామా రమ దేవిత జయ సంశయస జాని రామా రమ భంజయ దోష రామ సనురాణి రామా రమ సఖి వచన సుని భయ పరతీతి రామా రమ మిటా విషాద మరి అతి ప్రీతి రామా రమ రామ విలోక వేమదేహి రామా రమ సభ్యదేవని దేవన జయి రామా రమ మనిహి మన మనావ్యకులాని రామా రమ హోయ ప్రసన్న మహేష భవాని రామా రమ కరియు సఫల ఆపన సేవకాయి రామా రమ కరిహిత హరిహు చాప గురువాయి రామా రమ గణనాయక వరదాయక దేవా రామా రమ ఆజుల దేఖీ నే తబ సేవా రామా రమ బార బార వినతీ సును మోరి రామా రమ కరిహు చాప గురు తాతి థోరి రామా దేఖి దేఖి రఘువీర తన సుర మనావ ధరి ధీర భరి విలోచన ప్రేమ జల పుణకావలీ శరీర సియావర రామ జయ జయ రామ మేరే ప్రభు రామ సీతా రామ కరు కళ్యాణ సీతా రామ రమ మంగళ భవన మంగళ హారి రామ రమ ప్రభు సుదశరథ జడ బిహారి రామ రమ నీకె నిరఖ నయన భరి శోభా రామ రమ పిత మన సమజి భార మన శోభా రామ రమ హే తాత దారుణ హఠ ఠాని రామ రమ సమజిత నే కుచ లాభ నా హాని రామ రమ సచివ సభ సిఖ దయు న కోయి రామ రమ బుధ సమాజ బడే అనుచిత హోయి రామ రమ కహ ధన కల శని చాయ కఠోరా రామ రమ కహ శ్యామల మిత కార్తిక కిశోరా రామ రమ విధి కహి భాతి ధరోర ధీరా రామ రమ శిరస సుమన కత వేదియ హీరా రామ రమ సకల సభా కే మతి భయ భోరి రామ రమ అబ మోహ శంభు చాప గతి తోరి రామ రమ నిజ జడ కాలో గణ పర డారి రామ
रघुपति ने हरि रामा, रमाति परतापति सिय मन माहि रामा, राम लव निमेष जुग सत समझाहि रामा। प्रभहि चित पुनि चितव महि, राजत लोचन लोल, खेलत मन से जमीन युग, जलविध मंडल डोल सियावर राम। जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम, करो कल्याण सीता राम। राम मंगल भवन मंगल हारी रामा, राम गर्भु सुदशरथ अजर बिहारी रामा, राम गिरा अलन मुख पंकज रोकी रामा, राम प्रगट नलाज निशावलोकी रामा, राम लोचन जल रह लोचन खोना रामा, राम जैसे परम कृपन कर सोना रामा, राम सक जीव आकुलता बड़ी जानी रामा, राम धर धीरज प्रतीत उरयानी रामा, राम तन मन वचन मोर प्रण साचा रामा, राम रघुपति पद सरोज मन राचा रामा, राम तो भगवान सकल उर्वासी रामा, राम करहि मोहे रघुपति की दासी रामा, राम जहि के जहि पर सत्य स्नेहु रामा, राम सोते ही मिलत न कुछ संदेहु रामा, राम प्रभु तन चित्त प्रेम पट ठाना रामा, राम कृपा निधान राम सब जाना रामा, राम सिंह विलोकित के धनु कैसे रामा, राम चित्तव गरुड़ लघु आहल जैसे रामा। लक्ष्मण लहे रघुवंश मणि, ताके ओ हर को दंड, पुलक गात बोले बचन, चरण चाप ब्राह्मण सियावर राम। जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम, करो कल्याण सीता राम। राम मंगल भवन मंगल हारी रामा, राम प्रभु सुदशरथ अजर बिहारी रामा, राम दिशि कुंजर हुक मठ अटि खोला रामा, राम धरि उधरनि धर धीर न डोला रामा, राम राम चहि शंकर धनु तोरा रामा, राम होइ सजग सुनि आयुस मोरा रामा, राम चाप समीप राम जब आए रामा, राम नर नारी सुर सुकृत मनाए रामा, राम सब कर संशय रुआ ज्ञानो रामा, राम मंद में ही पन खरे अभिमानो रामा, राम भगपति केरी गर्व गरुआई रामा, राम सूर्य मुनि भरने केरी कदराई रामा, राम सिय कर सोच जनक पछितावा रामा, राम राम ही राम दारुण दुख पावा रामा, राम शंभु चाप बड़ मोहित पाई रामा, राम चढ़े जाए सब संग बनाई रामा, राम राम बाहुबल सिंधु अपारु रामा, राम चाहत पार न कोई कन हारु रामा, राम बिलो के लोग सब चित्र लिखे से देख, चिते सिए कृपा यतन जान विकल विशेख सियावर राम। जय जय राम मेरे प्रभु राम सीता राम,
ਉਸੇ ਦਸ਼ ਰੱਖਿਆ ਜਦ ਬਿਹਾਰੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਦੇਖੀ ਵਿਕਲ ਵਿਪੁਲ ਵੈ ਦੇਹੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਨਿਮਿਸ਼ ਵਿਹਾਤ ਕਲਪ ਸਮਤੇ ਹੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਕ੍ਰਿਸ਼ ਦੁਆਰ ਜਨ ਤੋ ਤਨ ਤਿਆਗਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਮਿਲ ਕਰ ਕਾ ਸੁਧਾ ਤੜਾਗਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਕਾਂਵਰ ਸ਼ਾ ਜਬ ਕ੍ਰਿਸ਼ੀ ਸੁਖਾਨੇ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਸਮੇਂ ਚੂਕ ਪੁਨਿਕਾ ਪਛਿਤਾਨੇ ਰਾਮਾ ਰਾਮਾ ਸਿ ਜੀ ਜਾਨ ਜਾਨ ਕੀ ਦੇਖੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਪਵ ਫੁਲ ਕੇ ਕਖੀ ਪ੍ਰਿਤਿ ਵਿਸ਼ੇਖੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਗੁਰ ਹੀ ਪ੍ਰਣਾਮ ਮਨੀ ਮਨ ਕੀ ਨਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮਾ ਤਿਲਾ ਗਮ ਉਠਾਏ ਧਨ ਲੀਨਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਦਮ ਕੇ ਉਧਾਮ ਨਿਜਿ ਮਿਹਨ ਲਯੋ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਪੁਨਿ ਧਨ ਨਵ ਮੰਡਲ ਸਭ ਭਯੋ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਲੇਤ ਚੜਾਵਤ ਖੇਚਤ ਗਾੜੇ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਕਾਹੁਨ ਲਖਾ ਦੇਖ ਸਭ ਠਾੜੇ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਤੇ ਛਣ ਮਧ ਰਾਮ ਧਨ ਤੋਰਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਭਰਿਉ ਭਵਨ ਧੁਨਿ ਘੋਰ ਕਠੋਰਾ ਰਾਮਾ ਭਰਿ ਭਵਨ ਘੋਰ ਕਠੋਰ ਰਵ ਰਵਿ ਬਾਜਿਤ ਜੀ ਮਾਰਗ ਚਲੇ ਚਿਕਰ ਹੀ ਦੇ ਕਜ ਡੋਲ ਮਹੀ ਕੋਲ ਕੁਰਮ ਖਲ ਭਲੇ ਸੁਰ ਅਸੁਰ ਮੁਨਿ ਕਰ ਕਾਨ ਦੀਨੇ ਸਕਲ ਵਿਕਲ ਵਿਚਾਰ ਹੀ ਚਾਪ ਜਹਾਂ ਸਾਗਰ ਰਘੁਵਰ ਬਾਹੂਬਲ ਪੂੜੇ ਸਕਲ ਸਮਾਜ ਚਰਿਜ ਪ੍ਰਥਮ ਹੀ ਮੋਹਵਸ਼ ਰਾਮ ਮੰਗਲ ਭਵਨ ਮੰਗਲ ਹਾਰੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਬਹੁ ਸੁਦਸ਼ ਰਥਿ ਅਚਰ ਬਿਹਾਰੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਪ੍ਰਭੁ ਦੋਇ ਚਾਪ ਖੰਡ ਮਹੀ ਡਾਰੇ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਦੇਖਿ ਲੋਕ ਸਭ ਭਏ ਸੁਖਾਰੇ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਕੌਸ਼ਿਕ ਰੂਪ ਪਇਓ ਨਿਧਿ ਪਾਵਨ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਪੇਵ ਆਰਿ ਅਵਗਾਹ ਸੁਹਾਵਨ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਰਾਮ ਰੂਪ ਰਾਕੇਸ਼ ਨਿਹਾਰੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਬੜਤ ਵਿੱਚ ਫੁਲ ਕਾਵਲ ਭਾਰੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਬਾਜਤ ਨਵ ਗਏ ਗਏ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਦੇਵ ਵਧੂ ਨਾਚੈ ਕਰ ਗਾਨਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਬ੍ਰਹਮਾਦਿਕ ਸੁਰ ਸਿੱਧ ਮਨੀਸ਼ਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਪ੍ਰਭੁ ਪ੍ਰਸ਼ੰਸੈ ਦੇਹਿ ਅਸ਼ੀਸ਼ਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਵਰਸ਼ੈ ਸੁਮਨ ਰੰਗ ਬਹੁਮਾਲਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਗਾਵਹਿ ਕਿੰਨਰ ਗੀਤ ਰਸਾਲਾ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਰਹੀ ਭਵਨ ਭਰਿ ਜੈ ਜੈ ਬਾਣੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਧਨੁਸ਼ ਭੰਗ ਧੁਨਿ ਜਾਤ ਨ ਜਾਣੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਮੁਦਿਤ ਕਹੀ ਕਉ ਜੈ ਤੈ ਨਾਰੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਭੰਜਯ ਰਾਮ ਸ਼ੰਭ ਧਨੁ ਭਾਰੀ ਰਾਮਾ ਬੰਦੀ ਮਾਗਤ ਸੁਗਤ ਕਨ ਵਿਰਦ ਵਦਹਿ ਮਤੀ ਧੀਰ ਕਰਿ ਨਿਸ਼ਾਵਰ ਲੋਗ ਸਭ ਹੈ ਗਜ ਧਨੀ ਮਨ ਚੀਰ ਸਿਆਵਰ ਰਾਮ ਜੈ ਜੈ ਰਾਮ ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਭੁ ਰਾਮ ਸੀਤਾ ਰਾਮ ਕਰੋ ਕਲਿਆਣ ਸੀਤਾ ਰਾਮ ਰਾਮ ਮੰਗਲ ਭਵਨ ਮੰਗਲ ਹਾਰੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਦਬੁ ਸੁਦਸ਼ਰਥ ਅਚਰ ਬਿਹਾਰੀ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਝਾਂਗ ਮਿਦੰਗ ਸ਼ੰਖ ਸ਼ਹਿਨਾਈ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਭੇਰਿ ਢੋਲ ਦੰਭ ਸਹਾਈ ਰਾਮਾ ਰਾਮ ਬਾਜਹਿ ਬਹੁ ਬਾਜਨ ਸੁਹਾਏ
सूखत धान पराजन पानी रामा, रामा जनक लहु सुख शोच में हाई रामा, रामा तैरत थके था जन पाई रामा, रामा श्री हत भय भूप धन टूटे रामा, रामा जैसे दिवस दीप छबि छूटे रामा, रामा सिए सुख वर नहीं कई भांति रामा, रामा जन चात की पई जन स्वाति रामा, राम राम ही लक्ष्मण विलोकत कैसे रामा, राम शशि चकोर किशोरक जैसे रामा, राम शतानंद तब आयुष दीना रामा, राम सीता गमन राम पहकीना रामा, संग सखी सुंदर चतुर गावही मंगल चार, गवनी बाल माराल गति सुषमांग अपार सियावर राम, जय जय राम गिरे प्रभु राम सीता राम, करो कल्याण सीता राम, राम मंगल भवन मंगल हारी रामा, दशरथ अजर बिहारी रामा, राम सखिन मध्य सिय सोत कैसी रामा, राम छवि गण मध्य महा छवि जैसी रामा, राम कर सरोज जय माल सुहाई रामा, राम विजय विजय शोभा जय छाई रामा, राम तन सकोच मन परम उछाहू रामा, राम घूड़ प्रेम लखी परे न काहू रामा, राम जाई समीप राम छवि देखी रामा, राम रही जन कुमर चित्र अवरेखी रामा, राम चतुर सखी लखी कहा बुझाई रामा, राम पहरावम जय माल सुहाई रामा, राम सुन तुझ गुल कर माल उठाई रामा, प्रेम विवश पर राय न जाए रामा, राम सोहत जन जुग जलन सनाला रामा, राम शशि सबीत देत जय माला रामा, राम गावही शमी अवलोक सहेली रामा, राम सिय जय माल राम उर मेली रामा, रघुवर उर जय देव वर्ष सुमन सकुच सकल भुवान चल विलोक रवि कमद गन। तब सुंदर अवसर जानकर राजा जनक ने सीता जी को बुला भेजा। सब सुंदरी सखियां जो बड़ी ही चतुर थीं प्रेम पूर्वक सीता जी को साथ लेकर आगे चली। सीता जी के सुंदर को बखाना नहीं जाता क्योंकि वह जगत माता और रूप गुण की खानी है। इस कारण मुझे सारी उपमाएं छोटी लगती हैं क्योंकि वह प्राकृतिक स्त्रियों की है। तब सीता जी के वर्णन में वैसी उपमा देखकर संसार के कुकवि कहां कर कौन अपजश लेते। यही सीता जी को साधारण स्त्रियों के समान कहें तो संसार में ऐसी सुंदरी स्त्री कहां। ये सरस्वती से उपमा देवे तो वे बहुत बाचाल है और पार्वती जी भी अर्धांगिनी है और कामदेव की स्त्री रति तो अपने पति को शरीर ही जानकर अत्यंत दुखित है। फिर जिसका प्यारा भाई मदरा और विष है उस लक्ष्मी को भी तो सीता जी के समान कैसे कहें। यदि शोभा रूपी अमृत शीर सागर हो और उसमें अत्यंत सुंदर कश्यप हो और शोभा रूपी रस्सी में मंदराचल पर्वत को कामदेव ही अपने हाथ से मंथन करे तब उस पर कहां से सुंदर और सुख की मूल जो कोई लक्ष्मी प्रकट हो जाती तो उसको भी सीता जी के समान कहने में कवि को लज्जा आती है। सयानी सखियां सीता जी को अपने साथ लेकर मनोहर वाणी में गीत गाती हुई चली। उनके शरीर पर नवीन सुंदर साड़ी शोभायमान थी और जगत की माता अत्यंत शोभा से परिपूर्ण थी। उत्तम और शोभायमान आभूषणों को सखियों ने रच रच कर सब अंगों में पहना दिया था। जब सीता जी के रंग भूमि में पर्दापण किया तब उनके रूप को देखकर सभी
स्त्री पुरुष मोहित हो गए। देवताओं ने प्रसन्न होकर दिदंबी बजाई और अप्सराओं ने फूल बरसाकर गान किया। तब उनके कमल व हाथों में जयमाल शुमायमान है। ये देखकर सब राजा आश्चर्य करने लगे, किंतु सीता जी का चित्त चकित हो राम को चाहा और सभी राजा मोह के वशीभूत हो गए। सीता जी ने दोनों भाइयों को मुनि के समीप बैठे देख ललायत हो उधर देखने लगी, किंतु गुरुजनों की लाज और गृहस्थ समाज को देखकर सीता जी संकुचित हो गई और श्री रामचंद्र जी को अपने हृदय में स्थान दे सखियों के शरीर की ओर देखने लगी। श्री रामचंद्र जी के रूप और सीता जी की शोभा को सभी स्त्री पुरुष एक तट से देखते रहे। सब सोच रहे थे, किंतु कुछ कहते हुए सुखचाते और मन में अपनी सफलता के लिए विधाता से प्रार्थना करते थे। हे विधाता, राजा की जड़ता को आप हर ले और हमारी जैसी सुहावनी बुद्धि उन्हें दे देने की बिना विचारे ही वे अपने प्राण को त्याग श्री रामचंद्र जी के साथ सीता जी का विवाह कर देवे। इसे संसार अच्छा कहेगा, क्योंकि ये सभी को अच्छा लग रहा है, अन्यथा हट करने से हृदय जलता है। इस लालसा में सभी लोग मगन थे कि सांवला वर जानकी जी के योग्य हैं। तब राजा जनक ने बंदी जनों को बुलाया तो वे उनका जशोगान करते हुए चले आए। राजा ने कहा, अब जाकर मेरा प्रण कह सुनाओ। भांट भोग अपने हृदय में प्रसन्न होते हुए चले। फिर वह बंदी जन इस प्रकार श्रेष्ठ वाणी से बोले, हे समस्त राजा लोगों सुनिए, हम अपनी विशाल भुजाएं उठाकर जनक का प्रण कहते हैं। राजाओं को वायुबलों को ग्रसन के लिए वह धनुष राहु के समान है। इसकी गरुता सबको विदित है कि रावण और वानासुर जैसे वीर इसको भारीपन को देखकर चुपचाप चले गए। वही त्रिपुरारी महादेव जी का ये कठोर धनुष है कि आप इस राज समाज में जो इसको तोड़ देगा वही त्रिभुवन विजयी कहलावेगा और बिना विचारे ही हट पूर्वक सीता जी उसको वरेंगी। ऐसे प्रण को सुनकर सभी राजा हर्षित हुए, किंतु जो अभिमानी थे अपने मन में बहुत क्रोधित हुए कि वे कमर में फेंटा बांधकर प्रगता से खड़े हो अपने इष्ट देव को शिव नवाकर धनुष की ओर चले। देखते हुए और तमक कर इधर उधर महादेव जी के धनुष को पकड़ते हैं। करोड़ों भांति से बल करने पर भी नहीं उठता है। वह राजाओं के मन में कुछ भी विचार था, वह धनुष के समीप नहीं जाते थे, किंतु जो मूर्ख राजा थे बारंबार तम कर धनुष को पकड़ते परंतु नहीं उठता था, तब लज्जित होकर चले जाते। धनुष मानो वीरों का बाहुबल पाकर और अधिक भारी होता जा रहा था। 10,000 राजा एक साथ मिलकर उठाने लगे, किंतु वह टालने से ऐसे ही नहीं टलता। जैसे कामी पुरुष का वचन सुनकर स्त्रियों का मन लचायमान नहीं होता, तब सभी राजा निंदा के ऐसे योग्य हो गए जैसे बिना वैराग्य के सन्यासी हो जावे। वह अपनी कीर्ति विजय और वीरता के धनुष के आगे व्यर्थ ही हार कर चल दिए। सब राजा अपने हृदय में हार मानकर प्रभावहीन हो गए, अपने अपने समाज में जाकर बैठ गए। तब राजाओं को ऐसा देखकर जनक जी व्याकुल हो गए और मानो क्रोध से युक्त हो ऐसी वाणी बोले, हमने जो प्रण ठाना था उसे सुनकर द्वीप द्वीप के अनेक राजा आए, जिनमें देवता और राक्षसों के अनेक वीर और रणधीर राजा मनुष्य शरीर धारण कर आए हुए हैं। फिर सीता मनोहर है और उसको विजय करने की बात अत्यंत महान और जिसकी कीर्ति भी बहुत चाहने योग्य है, परंतु क्या इसको प्राप्त करने वाला कोई भी ऐसा पुरुष ब्रह्मा ने नहीं बनाया जो धनुष को तोड़ देवे? तो कहो, ये लाभ किसको अच्छा नहीं लगता, परंतु किसी ने महादेव जी के धनुष को नहीं चढ़ाया। हे भाइयों, चढ़ाना और तोड़ना तो दूर रहा, कोई तिल भर भी भूमि ना छुड़ा सका। अब कोई योद्धा अपने मन में अमर्ष ना माने, मैं आज से समझूंगा कि पृथ्वी वीरों से विहीन है। अब आप लोग आछा छोड़ अपने अपने घर जाइए, ब्राह्मणों ने जानकी का विवाह ही नहीं लिखा है। प्रण त्याग के दोष से पुनशीन हो जाएगा, इससे यदि जानकी कमारी ही रहे तो मैं क्या करूं। हे भाइयों, यदि मैं पहले जानता कि पृथ्वी वीर वहीन है तो मैं प्रण करके अपनी हंसाई ना कराता। राजा जनक की ऐसी वाणी सुन और जानकी की ओर देखकर सब स्त्री पुरुष दुखी हुए, परंतु लक्ष्मण जी क्रोधित हो गए, उनकी भौहें चढ़ गईं, होंठ फड़कने लगे और नेत्रों में क्रोध छा गया। श्री रामचंद्र जी के वैसे लक्ष्मण कुछ नहीं कह सकते, परंतु राजा जनकी की बात उन्हें वान के समान लगी तब श्री रामचंद्र जी के चरणों में शिर निवाकर प्रणाम युक्त ये बात बोले, रघुवंशियों में यहाँ कोई भी होगा उस समाज में कोई ऐसी बात नहीं कहेगा। रघुकल के श्रोमणि श्री रामचंद्र जी को विद्यमान जानते हुए भी जनक ने जैसी अनुचित बात कही है। हे सूर्यवंश रूपी कमल के सूर्य, मैं कुछ भी अभिमान ना रखते हुए अपना स्वभाव कहता हूँ कि यदि आपकी आज्ञा पाऊं तो मैं ब्रह्मांड को भी गेंद के समान उठा डालूं।
और उसे कच्चे घड़े के समान फोड़ डालो। यही क्या सुमेरु पर्वत को भी मूली समान तोड़ डालूं? हे प्रभु, आपकी महिमा के प्रताप से ये विचार, ये धनुष तो क्या चीज है? हे नाथ, ऐसा जानकर आज्ञा मिले, फिर देखिए मैं क्या कौतुक करता हूँ। इसको तो मैं कमल दंड के समान उठाकर चढ़ा दूं और 100 योजन तक लिए हुए दौड़ता चला जाऊंगा। हे नाथ, आपके प्रताप बल से मैं इस बरसाती छत्ते के दंड के समान तोड़ दूं। प्रभु की शपथ खाकर कहता हूँ, यदि मैं ऐसा ना कर सकूं तो हाथ में धनुष बाण नहीं लूंगा। जब लक्ष्मण जी क्रोध से बोले तो पृथ्वी डगमगाने लगी और दिशाओं के हाथी हिल गए। सारी जनता समस्त राजा डर गए। सीता जी मन में प्रसन्न हुई और राजा जनक सकुचा गए। साथ ही गुरु विश्वामित्र श्री रामचंद्र जी तथा समस्त मुनिजन मन ही मन बारंबार आनंदित हुए। श्री रामचंद्र जी ने संकेत में लक्ष्मण को प्रेम पूर्वक ने निकट बिठा लिया। तब विश्वामित्र जी ने उस समय शुभ लगन जानकर अत्यंत स्नेहपूर्वक वाणी में कहा, रामचंद्र अब उठो और धनुष को तोड़कर हे तात राजा जनक के हृदय का संताप दूर करो। तब गुरु की ऐसी आज्ञा सुन श्री रामचंद्र जी उनके चरणों में शिर निवा हर्ष विषाद रहित हो अपने सहज स्वभाव से उठ खड़े हुए, जिस ढंग को देखकर युवा सिंह भी लज्जित हो जाए। जब मंच रूपी उदाचल पर्वत पर श्री रामचंद्र जी बाल सूर्य रूप में उदय हुए, तब समस्त संत रूपी कमलानंद से खिल गए और उनके नेत्र रूपी भौरे प्रसन्न हो गए। राजाओं की आशा रूपी रात्रि का नाश हो गया। वह अपने वचन रूपी नक्षत्रों द्वारा जुगनू की तरह प्रकाशित हुए। अभिमानी राजा तो ऐसे संकुचित हो गए जैसे सूर्योदय को देखकर रात्रि विकासी कमल सकुचा जाते हैं। कपटी राजा इसी प्रकार उल्लू के समान छिप गए। इस प्रकार चक्रवर्ती रूपी मुनि और देवताओं की चिंता जाती रही। वह भगवान पर फूल बरसाने लगे। तब श्री गुरुदेव जी के चरणों की वंदना कर राम जी ने मुनियों से आज्ञा मांगी। पश्चात सारे संसार के स्वामी अपने उसी ढंग से चले जैसे श्रेष्ठ और सुंदर हाथी गमन करता हो। श्री रामचंद्र जी के चलते ही नगर के सब स्त्री पुरुष सुखी हो गए। पितरों और देवताओं के आगे अपने पुण्य को संभालने लगे कि यदि हमारे पुण्य का कुछ प्रभाव हो तो गणेश गोसाई इस शिव धनुष को श्री रामचंद्र जी अवश्य तोड़ डालें। श्री रामचंद्र जी को प्रेम पूर्वक दृष्टि से देख और अपने सखियों को समीप बुलाकर श्री सीता जी की माता स्नेह के वश हो सखियों से विलख कर ये वचन कहने लगी, हे सखी, इतने दर्शक यहाँ बैठे हैं और जो हमारे हितेशु ही कहलाते हैं, इनमें से कोई भी तो एक राजा के पास जाकर नहीं कहता है कि ये बालक ऐसे हट करने के योग्य नहीं है। जब रावण और बाणासुर भी इसे नहीं छू सके और समस्त राजा भी हार मान गए हैं, ये धनुष आप इन राजकुमारों के हाथ में देना चाहते हैं? भला कहीं बाल हंस भी पर्वत को उठा सकता है? राजा की समस्त चतुराई समाप्त हो गई है सखी, ब्रह्मा की गति कुछ जानी नहीं जाती। तब एक चतुर सखी बोली कि हे महारानी जी, तेजवंत को आप छोटा ना जानिए। कहां कुंभ ऋषि और कहां अपार समुद्र की जिसे उन्होंने सोख लिया और जिनका सुष्य संसार में विदित है। सूर्य छोटा है परंतु उदय होते ही तीनों लोकों का अंधकार भाग जाता है। मंत्र बहुत छोटा होता है परंतु ब्रह्मा विष्णु महेश और समस्त देवता उसके वश में रहते हैं। एक छोटी सी वर्षी बड़े से बड़े मतवाले हाथी को भी अपने वश में कर लेती है। कामदेव फूलों का ही बाण लिया करते हैं परंतु सारे भूमंडल को वश में कर लिया करते हैं। हे देवी, ऐसा जानकर शंका छोड़ दो। हे रानी जी, सुनिए, श्री रामचंद्र जी धनुष को तोड़ेंगे। सखी की बात सुनकर रानी को विश्वास हुआ। सारा रंज मिटकर श्री रामचंद्र जी के प्रति अधिक प्रेम बढ़ा। श्री रामचंद्र जी की ओर देखते सीता जी मन में जिस तिस की वंदना करने लगी और मन ही मन व्याकुल होकर कहने लगी कि हे महादेव, हे पार्वती जी, प्रसन्न हो जाइए, मेरी की हुई सेवाओं को सफल कर धनुष की गुरुता को हरण कर लीजिए। हे गणेश जी, आप वरदानी हैं, मुझे आज तक आपकी सेवा की है, सो मेरी बार बार विनती है को सुनकर धनुष की गंभीरता को हर कर बहुत थोड़ा कर दीजिए। इस पर श्री रामचंद्र जी के शरीर की ओर देख कर धैर्य धारण कर देवताओं को मनाती हुई अपने विशाल नेत्रों से जल भरे सीता जी शरीर से पुलकित हो गई और भली भांति श्री रामचंद्र जी के शरीर की शोभा को देखती हुई पिता के प्रणाम प्रण का स्मरण कर दुखित हो कहती है कि पिताजी ने ये दारुण हठ ठान लिया और कुछ लाभ हानि नहीं समझा।
कोई मंत्री भय के वश नहीं समझ रहा कि बुद्धिमानों के समाज में ये बड़ा अनुचित है कि वहाँ वज्र से कड़ा धनुष और कहाँ से श्यामल और कोमल किशोरावस्था का ये शरीर। हे ब्रह्मा, मन में किस प्रकार धैर्य धरूं? भला सिरस का फूल कहीं हीरे को भेद सकता है? सारी सभा की बुद्धि भ्रम में पड़ी है। हे शिव जी के धनुष, अब मुझे तेरा ही भरोसा है। अब अपनी जड़ता को अन्य लोगों पर छोड़ श्री रामचंद्र जी को देख कर, हे धनुष तू हल्का हो जा। सीता जी को बहुत दुख हुआ। एक एक पल सैकड़ों युग के समान बीतने लगा। वे कभी प्रभु की ओर तथा कभी नेत्रों में पृथ्वी की ओर देखने लगती थी। उनके सुंदर नेत्र ऐसे चंचल हो गए मानो कामदेव रूपी मछलियां चंद्रमा मंडल में हिल रही हों। सीता जी अपनी वाणी रूपी भ्रमणी को कमलवत मुख में ही रोक लेती हैं और लज्जा रूपी रात्रि को देखकर उसे प्रकट नहीं होने देती। नेत्रों का जल भी नेत्रों के ही कोने में ऐसे छिपा रह जाता है जैसे अत्यंत कृपिन का सोना छिपा रहता है। तब अधिक व्यग्रता जानकर सुखचित हो गई और मन में धैर्य धारण कर कहती है कि यदि मेरा प्रण सच्चा है और मन में केवल श्री रामचंद्र जी के चरणों में ही लगा हुआ है तो सबके घट घट में वास करने वाले मुझे श्री रामचंद्र जी की दासी करेंगे, क्योंकि जिसका इस पर सच्चा स्नेह होता है वह उसे मिलता ही है, इसमें कुछ संदेह नहीं है। प्रभु की ओर देखकर अपना वह प्रण पूर्वक निश्चित किया जिसके श्री रामचंद्र जी ने जान लिया। तब सीता जी की ओर देखकर धनुष की ओर कैसे देखा जैसे गरुड़ छोटे सर्प को देखता हो। इधर लक्ष्मण जी ने देखा कि श्री रामचंद्र जी महादेव जी के धनुष को तोड़ने जा रहे हैं। तब वे अपने चरणों में पृथ्वी सहित समस्त ब्रह्मांड को दबाकर पुलकित हो ये वचन बोले, हे दिशाओं के दिग्विजय कश्यप और शेषनाग जी, धैर्य पूर्वक पृथ्वी को धरे रहना, हिलने न पाए। अब श्री रामचंद्र जी शिव धनुष को तोड़ना चाहते हैं, मेरी आज्ञा सुनकर सहज हो जाओ। ये श्री रामचंद्र जी धनुष के नजदीक आए तो सब स्त्री पुरुषों ने अपने अपने पुण्य देवताओं को मनाया। सबका स्नेह और अज्ञान और अज्ञानी राजाओं का अभिमान, परशुराम का घमंड, गुरुता और देवताओं तथा मुनियों का कायरपन, फिर सीता राम जी का जोश, राजा जनक का पछतावा तथा रानियों की कठिन दुखाग्नि, ये सब शिव धनुषपुरी पर पड़े। जहाज को पाकर संग बना उस पर जा चढ़े और श्री रामचंद्र जी का बाहुबल जो अपार समुद्र है उसे पार होना चाहते हैं, परंतु कोई मलाह नहीं है। श्री रामचंद्र जी ने देखा कि सब लोग ऐसे दिखाई पड़े मानो कागज पर लिखे हों। तब उन पर कृपा निधान से सीता जी की ओर देखा तो ज्ञात हुआ कि वे बहुत विकल हैं। उन्होंने देखा कि सीता जी अत्यंत विकल हैं, उनका एक एक पल कल्प के समान बीत रहा है। श्री रामचंद्र जी ने सोचा यदि जल के बिना कोई शरीर छोड़ देगा तो मरने पर अमृत का सरोवर भी क्या कर सकता है। जब खेती सूख गई तो वर्षा से क्या, समय पर चूक हो गई पछताने से क्या। ऐसा मन में जानकर जब प्रभु जी सीता जी को देखे तो विशेष प्रीति को देख शरीर पुलकित हो गया। तब गुरु को मन ही मन में प्रणाम कर शीघ्रता से धनुष को उठा लिया जिससे बिजली सी चमक हुई और जब झुकाया तो मानो वह धनुष आकाश मंडल के समान शोभित हुआ। उसे उठाकर चढ़ाते ही खींचते किसी ने नहीं देखा, सब खड़े रह गए। उसी क्षण श्री रामचंद्र जी ने धनुष को तोड़ दिया जिसकी कठोर ध्वनि भूमंडल में भर गई। इस प्रकार जब धनुष टूटने का वह घोर शब्द चारों ओर भर गया तब उसके शब्द को सुनकर सूर्य के घोड़े अपना मार्ग छोड़ चले, हाथी चिंगाड़ने लगे, पृथ्वी डोल गई, कश्यप शेषनाग और बाराही भी आपस में कसमसा गए, देवता मुनि तथा असुरों के कानों में उंगली डाल ली और सब व्याकुल होकर वह विचारने लगे कि ये क्या हो गया। श्री रामचंद्र जी ने धनुष को तोड़ा, सब लोग तो उनकी जय जयकार करने लगे। इस प्रकार श्री रामचंद्र जी के इस बाहुबल रूपी सागर में जो लोग महादेव जी के धनुष रूपी जहाज पर मोह के वशीभूत होकर चढ़े थे वह सब अपने समाज सहित डूब गए। प्रभु ने धनुष को दो टुकड़े करके पृथ्वी पर डाल दिया, सब लोग देखकर निहाल हो गए। तब कौशिक रूपी क्षीर सागर ने के प्रेम रूपी अथाह सुहावने जल में सब लोग सुखी हो गए। श्री रामचंद्र जी के स्वरूप पूर्ण चंद्रमा को देखकर सबका आनंद उत्तरातर बढ़ने लगा। आकाश में गह गए नगाड़े बजने लगे, तब देवताओं की स्त्रियां गान कर नाचने लगी। ब्रह्मादिक देवता सिद्ध मुनीश्वर की प्रशंसा करके आशीर्वाद देने लगे और अनेक रंग के पुष्प और मालाएं वर्षा और किन्नर सीले गीत गाने लगे। उनकी जय जय वाणी स्मृत पृथ्वी पर गूंज उठी जिससे धनु भंग ध्वनि जाती न जानी जहां तथा
स्त्री पुरुष प्रसन्न होकर यही कहते हैं कि रामचंद्र जी ने शिव के भारी धनुष को तोड़ा है और धीर बुद्धि वाले बुंदी जन तथा भाट पर्व पुरुषों का यशोगान करने और सब लोग जिनके पास जो था हाथी घोड़ा धन मनी और वस्त्र निशावर करने लगे। झांग में ढिंग शंग शहनाई भेरी ढोल और सुहावनी तदम्बी बजने लगी। अनेक प्रकार के सुंदर बाजे बजने लगे। जहां तहां युवती स्त्रियां मंगल गीत गाने लगी। रानी सखियों सहित अत्यंत प्रसन्न हो गई मानो सूखे धान पर पानी बरस गया। राजा जनक भी चिंता त्याग कर ऐसे सुखी हुए मानो किसी ने थके हुए तराप को था मिल गई हो। धनुष टूट कर जाने पर सब राजा ऐसे तेजहीन हो गए जैसे सूर्योदय से दीपक की शोभा नष्ट हो जावे। सीता जी के सुख काल को तो किस प्रकार वर्णन करूं, मानो पपीहे को स्वाति का जल प्राप्त हो गया हो। श्री रामचंद्र जी को लक्ष्मण जी कैसे देख रहे हैं, जैसे चकोर का बच्चा चंद्रमा को देखता हो। तब रोहित शतानंद ने ज्यों ही आज्ञा दी कि सीता जी श्री रामचंद्र जी के पास चल दी। उनके हाथ में सुंदर सखियां मंगल गाती हुई चली और सीता के बल मराल गति से ऐसे चली जैसे कोई हंसनी छोनी जाती है। शरीर से अपार शोभा प्रकट हो रही थी। सखियों मध्य में सीता जी की ऐसी शोभायमान थी जैसे सभी समूह के मध्य महा शोभा विद्यमान हो। उनके हाथ में जयमाला ऐसे ही शोभा दे रही थी मानो संसार विजय की शोभा छा रही हो। शरीर के संकोच किंतु मन में बड़ा उत्साह था। भीतरी प्रेम किसी को ना दिखा। निकट पहुंचकर राम की शोभा को देख तो मानो जानकी जी लज्जित लिखित चित्र के समान स्थिर हो गए। तब एक बुद्धिमती सखी ने समझा कर कहा, इनको सुंदर जयमाल पहना दो। ये सुनकर दोनों हाथों से जयमाल उठाया तो सही किंतु स्नेह वश पहनाया नहीं जाता था। उस समय ऐसी शोभा थी मानो दो कमल दंड की भय युक्त चंद्रमा को विजय माल दे रही हो। ऐसे शोभाएं को देखकर सखियां गाने लगी। इस बीच सीता जी ने जयमाल पहना दिया। श्री रामचंद्र जी के हृदय में जयमाल देख देवताओं ने फूल बरसाया, जिसे देख समस्त राजा ऐसे संकुचित हो गए जैसे रात्रि विकासरी कमल सूर्य को देखकर संकुचित हो जाते हैं।